हर एडमिन अपने ग्रुप का जिम्मेदार है। रोज़े क़यामत हमारे नबी हमसे पूछेंगे, फाशी का फार्म चलाने वालों, तुमने तो फाशी रोकनी थी। तुमको मैं इस्लाम देकर आया था, इसको फैलाने के बजाय तुमने फाशी को फैलाया, तो उस दिन क्या मुंह दिखाओगे? अभी भी वक्त है, वापस आ जाओ। दिल इजाजत दे तो शेयर करें, वरना शैतान तो आपको रोकेगा ही। अल्लाह हाफिज।